वो साला आया था वो सोबड़े रे पकड़े था तेजी नु बोला आज तो जीजा पक्की पीऊं अंग्रेजी। वो साला आया था वो सोबड़े रे पकड़े था तेजी बोला आज तो जीजा पक्की पीऊं अंग्रेजी। वो जब हाथ की काटी दारू के पैग मारे काल दे भीतर मेरा बात रुकवा दे, बिना मेरा दिक्कत होगी बस। नु बोला रोक दे मित्र।